अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप लोग देख रहे हैं प्लेटेक और आज हम लोग दोबारा हाजिर हुए हैं एक नई प्रोडक्ट के साथ जो कि है रेड ड्रैगन का ड्रैकोनिक वायरलेस कीबोर्ड। और इसके हम लोग आज आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे और रिव्यू करके दिखाएंगे और आपको इसके स्पेक्स बताएंगे। तो आए चलते हैं इसके स्पेक्स देखते हैं और इसकी हम पहले अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। बॉक्स में से सबसे पहले है जी यूज़र मैनुअल इसकी, उसके बाद एक केबल है जो कि सी टाइप में है, उसके बाद इसका स्विच पुलर आ गया और की पुलर आ गया। ये दोनों चीज़ें इन्होंने साथ दी हैं स्विच वगैरह चेंज करने के लिए। और ये इसके साथ हैं स्विचेस एक्स्ट्रा। और अब कीबोर्ड, व्यूअर ये है कीबोर्ड जो कि बिल्कुल एक कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है, मैकेनिकल कीबोर्ड है। और इसके साइड पे अगर देखें तो यूएसबी पोर्ट है एक सी टाइप की जो कि इसकी चार्जिंग के लिए भी यूज़ हो सकती है और आप इसको वायर्ड भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे इसका ऑन ऑफ का बटन आ गया और ये इसमें तीन जो ऑप्शंस हैं B1, B2 और B3, ये इसलिए है कि आप एट अ टाइम इसको तीन डिवाइसेस से कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे एक B1 पे अगर आप सिस्टम के साथ करते हैं, B2 अपने फ़ोन के साथ कर सकते हैं और उसी टाइम पे आप अपने लैपटॉप के साथ भी कर सकते हैं। तो आपको ये इजी टू स्विच होगा डिवाइसेस में। और इसको हम ऑन कर लेते हैं। यहाँ पे साथ आप देख रहे हैं दो जो हैं लाइट्स हैं जो कि एक ब्लूटूथ की है और एक बैटरी की है। कीबोर्ड के ऊपर से जो लुक है वो RGB लाइटिंग है और मैकेनिकल कीबोर्ड है। और इसके लाइट्स वगैरह जो आप सेट करते हैं उसके लिए आपको रेड ड्रैगन की वेबसाइट से इसका सॉफ्टवेयर मिल जाता है जिसमें और भी काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन है और इसके आप जो लाइट्स वगैरह सारी वहाँ से सेट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि वायरलेस ब्लूटूथ है, इसमें एडवांस 5.0 ब्लूटूथ चिप है और इसकी जो बैटरी है वो 3000 mAh है जो कि ऑलमोस्ट 3 से 4 दिन यूज़ के आप लोगों को निकाल जाती है, आपको चार्ज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और अगर आप लोग चार्ज करना भूल भी गए हैं तो उसके लिए ये केबल भी एक्स्ट्रा दी हुई है। इसको आप सिर्फ प्लग एंड प्ले वाला इसका सीन है कि आप इसको प्लग करें और इसको आप ये उसी टाइम चल जाएगा, कोई ड्राइवर वगैरह की इसके लिए ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। और इसकी जो कीज़ हैं वो बैलेंस ब्राउन स्विचेस हैं जिसमें जो कि डस्ट प्रूफ होते हैं। और इस चीज़ की भी आप लोगों को टेंशन नहीं है कि डस्ट वगैरह इसमें फंस जाएगी और बटन्स वगैरह ख़राब हो जाएंगे। लेकिन इन केस अगर आपको कोई बटन ख़राब भी हो जाता है तो उसके लिए ये इन्होंने पुलर भी दिया हुआ है जिससे एक से एक की भी निकल आती है। और इसके बाद अगर आपका स्विच भी ख़राब हो जाता है तो इससे आप स्विच भी पुल आउट कर सकते हैं। व्यूअर्स, मैं आपको इसका एक बटन निकाल के दिखाता हूँ कि किस तरह से हम इसके साथ इसका बटन प्लग कर सकते हैं। ये इसका बटन आ गया बाहर और इसके बाद जो स्विच पुलर है उसका मैं आपको स्विच दूसरे के साथ आपको बताता हूँ कि किस तरह से इसको पुल करना है। इसकी जो साइड पे लॉक हैं दो, उस लॉक में आपको इसको फंसाना है और इस तरह से ये जब पूरा टाइट हो जाए तो इसको आपने बाहर को खींच लेना है। तो इस तरह से हम इसकी कीज़ भी इजीली चेंज कर सकते हैं, कोई इतना इशू नहीं है इसकी चेंज करने का कीज़ का। व्यूअर्स, इसकी जो लास्ट एक मज़ेदार चीज़ है वो इसका ये है कि साइड प्रिंटेड इसके बटन्स हैं। ऊपर तो प्रिंट है ही हैं, बाकी जो हैं इसके देख लें जिस तरह आप F1 F2 वगैरह साइड पे प्रिंट हैं। यहाँ पे F1 F2 है, FN1 FN2 है, यहाँ पे मैजिक FN लिखा हुआ है। इस तरह से कुछ इसके जो बटन्स हैं उसमें साइड प्रिंटेड भी हैं, तो इसकी वजह से भी कुछ इसकी जो है लुक मज़ेदार बन रही है। बाकी पोर्टेबल सा छोटा सा आपका ये कीबोर्ड है, कहीं पे भी आराम से एडजस्ट हो सकता है, ज़्यादा स्पेस भी नहीं लेता है। जी तो गाइज़, ये था रेड ड्रैगन ड्रैकोनिक वायरलेस कीबोर्ड का रिव्यू। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अगर आप किसी प्रोडक्ट का रिव्यू देखना चाहते हैं तो हमें मेंशन करें ताकि हम उसका रिव्यू आप तक ला सकें। और ये प्रोडक्ट ख़रीदने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है एक शॉप का, वहाँ से आप जाके ये भी प्रोडक्ट्स ख़रीद सकते हैं जो कि हम लोगों ने जिनका रिव्यूज़ कर रहे हैं। और इसके अलावा भी वाइड रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स वहाँ पे अवेलेबल हैं जो कि आप उधर से बाय कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।